नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राजीव सिंह अपने चैनल अनुभूति में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और मेरी आज की अनुभूति पशुपालन जगत से जुड़ी हुई है। और अगर आज मैं आपसे ये कहूं कि अगर आपके पास जो एनिमल है, आपके पास जो गाय है, जो भैंस है, या आपके पास कोई घोड़ा है या भेड़ बकरी है, जो भी आपका एनिमल है, अगर वो खांस रहा है तो क्या इसकी वजह जो है वो पेट में रहने वाले कीड़े हो सकते हैं? तो शायद आप सोचेंगे ये कैसी बातें कर रहे हैं, लेकिन आज मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से एक वर्म जो पेट के रास्ते से होते हुए फेफड़ों में यानी लंग्स में पहुंच जाते हैं और जिनको हम वेटनरी की भाषा में लंग वर्म कहते हैं, किस तरह से वो पशु के खांसने की एक वजह बनते हैं। आपका पशु खांसता रहता है, उसको खांसी के दौरे से पड़ते हैं, उसकी बहुत तेज़ सांस चलने लगती है। कई बार जो सीवियर इन्फेक्शन वाला पशु होता है, सही इलाज न मिलने के कारण आपकी गाय, आपका भैंस, आपका एनिमल जो होता है, इससे उसकी डेथ भी हो जाती है। तो क्या है ये और इसके क्या पूरी हम इस प्रक्रिया को समझेंगे, ये कैसे होता है, इसका क्या उपचार है। तो आज मैं आपको इस लंग वर्म के बारे में बताऊंगा कि ये लंग वर्म क्या होता है और वो किस तरह से हमारे जानवरों को नुकसान पहुंचाता है। तो दोस्तों, इस लंग वर्म के बारे में और जाने हम, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे जिन भी साथियों ने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको ये वीडियो, मेरी जानकारी पसंद आती है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि जितना आप इसे शेयर करेंगे उतना ये पशुपालक भाइयों के बीच पहुंचेगा और वो इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। तो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं लंग वर्म की। क्या आपको पता है, जब भी मैं तमाम एनिमल ओनर्स से, पशुपालकों से इंटरेक्ट करता हूं तो बताते हैं कि हम कई बार बताते हैं हमारा पशु जो है वो खांस रहा है। एक वर्ड यूज होता है कई इलाकों में, यूपी में, कि हमारा पशु ढांस रहा है, धांस रहा है। तो आपका पशु खांस रहा है, नाक से कोई उसके डिस्चार्ज नहीं आ रहा है, कोई ऐसा म्यूकस एक्स्ट्रा नहीं आ रहा है, कोई ऐसा डिस्चार्ज जिसे हम कहें कि इसको निमोनिया जैसी दिक्कत है, पर आपका पशु खांसता रहता है और कई बार ये खांसी इतनी बढ़ जाती है, फिर डिस्चार्जेस भी आने लगते हैं और आपका पशु दौरे की तरह उसको पड़ते हैं। आप कहते हैं वो दिन में भी खांसता है, रात में भी खांसता है, और ऐसा लगता है कई लोग अपने पशुओं को करार देते हैं कि आपकी गाय को टीबी हो गई है, ट्यूबरकुलोसिस, या आपकी भैंस जो है अभी बेकार हो गई है, इसको आप स्लॉटर करा दीजिए। तो दोस्तों, ये क्या है? मैं ये नहीं कहता कि ये टीबी में जो इस तरह के सिम्टम्स नहीं आते, या आपके पशु को ठंड से या निमोनिया की वजह से ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा होता है। लेकिन एक बहुत बड़ी वजह आपके पशुओं में जो एक सूखी खांसी सी आती रहती है, उसकी वजह वर्मिनस निमोनिया या लंग वर्म्स हैं। ये लंग वर्म्स क्या होते हैं? ये लंग वर्म जैसे एस्केरिस होता है, जैसे एस्केरिस फैमिली, जैसे आम भाषा में समझ सकते हैं जो केचुए जैसे वो कीड़े होते हैं जो जानवरों के पेट में रहते हैं, उसी तरह का एक लंग वर्म होता है। और इस लंग वर्म का लाइफ साइकिल प्रकृति ने इतना विचित्र बनाया है कि इसका एक, जब ये गोबर के रास्ते से इसके एग्स निकलते हैं तो इसकी एक ऐसी लार्वल स्टेज आती है कि जब पशु जो है उसको अपने चारे के साथ जब चर रहा होता है और आसपास उसको खा जाता है, और वो फिर उसके बाद वो लार्वल स्टेज उसके पेट में पहुंचती है, उसकी आंतों में पहुंचती है, और वहाँ से उस कीड़े का लार्वा ब्लड के रास्ते से मूव करता हुआ उस जानवर के लंग्स में आ जाता है, फेफड़ों में आ जाता है, और फिर क्या होता है, वो वहाँ पर एडल्ट बन जाता है। जो उसका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, जो उसका फेफड़ा है, वहाँ पर वो जाकर वो वर्म जो होता है अपना एडल्ट फॉर्म में रहता है और आपके पशु को खांसी आनी शुरू हो जाती है। और आपके पशु को फेफड़े के अंदर ही, आपके पशु के लंग्स के अंदर ही वो एडल्ट फीमेल जो होती है वो एग्स ले करती है, और वो एग्स जो होते हैं जब आपका जानवर खांसता है तो उसके साथ वो उसके पेट में चले जाते हैं और वहाँ से गोबर के रास्ते निकलते हैं, और इस तरह से इस लंग वर्म का साइकिल चलता रहता है। जब वो फेफड़ों के अंदर एडल्ट जो होती है वो एग्स देती है, तो तमाम एग्स जो होते हैं वहीं पर हैच कर जाते हैं और लार्वा के फॉर्म में जर्मिनेट हो जाते हैं, और इस तरह जो है वहाँ पर एक बहुत ही, जब अगर बहुत सारे वहाँ पे वर्म्स हो जाएंगे तो एक बड़ी अजीब सी सिचुएशन आ जाती है, और एग का लोड भी उस एरिया में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
तो दोस्तों ये होता है लंग वर्म, जो आपके पशु की पेट से, आंतों से होता हुआ आपके पशु के फेफड़ों तक पहुंच जाता है और आपके पशु के खांसने की वजह बनता है। उसके फेफड़ों को ऐसा बना देता है, वहाँ पे सारे ऐसे सिम्टम होते हैं जो इन्फ्लेमेशन में या जो ग्रेनुलोमेटस जैसे टीबी में होते हैं। इस तरह की दिक्कतें आप उसके पशु में बाहर से महसूस करते हैं। वो तेज़ तेज़ सांस लेता है, वो खांसता रहता है, उसका वजन गिरने लगता है। दूध देने वाले पशु अगर होते हैं तो उनका दूध देना कम हो जाता है, उनकी सेहत गिर जाती है। और ये सब होता है सिर्फ और सिर्फ लंग वर्म्स की वजह से। ऐसा नहीं है कि लंग वर्म्स जो हैं वो जो मैं बात कर रहा हूँ ये बड़ा रेयर हैं। ये सारी स्पीसीज, गाय, भैंस, घोड़ा, गधा, कुत्ता और यहाँ तक हम ये कहें कि पिग्स, सब में लंग्स वर्म हैं और ये आपके पशु के लिए जो है बहुत घातक होते हैं। तो हमें करना क्या है? अगर मैं आपसे कहूं कि आप अपने पशु को यहाँ ना चरने दें, वहाँ ना चरने दें, आप उसकी ग्रेजिंग का प्रोटोकॉल बनाएं, तो प्रैक्टिकली ये सब चीज़ें अब संभव नहीं हैं। इसका सबसे अच्छा उपाय है कि आप अपने पशु की डिवर्मिंग करते रहें। टाइम से आप अपने पशु को कीड़े की दवा देते रहें। ये चूँकि एक राउंड वर्म है, ये एक नॉर्मल हेलमिंथ है, तो इसलिए हम ये नहीं, इसके लिए ऐसी समस्या नहीं है कि आपके लिए उसको कोई ख़ास दवा चाहिए। जो आम तौर पे पेट के कीड़ों के लिए हम जो भी दवाइयाँ देते हैं वो इस पर काम करती हैं। लेकिन आपको अपने वेटनरी डॉक्टर के साथ मिल के या उससे पूछ कर आपको अपनी दवा की सही डोज निर्धारित करेंगे। आज मार्केट में फेनबेंडाजोल की, लीवामिज़ोल की बहुत सारी प्रिपरेशन है और आप उनमें से कोई भी अच्छी जो है वो डिवर्मर चुनकर अपने पशु को दे सकते हैं और इस लंग वर्म से आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। लेकिन अगर लंग वर्म इन्फेक्शन की वजह से आपके पशुओं में वर्मिनस निमोनिया हो गया है और उनमें ज़्यादा दिक्कत हो गई है, तब वहाँ पर उस इन्फ्लेमेशन को सबसाइड करने के लिए और वहाँ जो डैमेज हो गया है उसको हील करने के लिए एंटीबायोटिक्स या कुछ और एंटी इन्फ्लेमेटरी कुछ और दवाइयों की ज़रूरत पड़ सकती है, जो आपके पशु चिकित्सक डिसाइड कर सकते हैं रोग की गंभीरता को देखते हुए। तो साथियों, आज के लिए मेरी जानकारी इतना ही थी कि अगर आपका पशु खांस रहा है तो ये मत सोचिए कि उसको ठंड लग गई है। अगर आपका पशु लगातार रात में बहुत ज़ोरों से खांस रहा है तो ये मत सोचिए कि उसको निमोनिया हो गया है। हाँ, उसको वर्म्स का वजह से होने वाला निमोनिया बेशक हो सकता है, तो इसलिए इस बारे में होशियार रहें, लंग्स वर्म की दिशा में भी सोचें और अपने पशु की डिवर्मिंग समय से करते रहें। आज के लिए बस इतना ही। अपने अगले वीडियो में अपनी किसी नई अनुभूति के साथ मैं फिर मिलूँगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।